أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم I welcome you all to Forward Public School e-learning class 7th subject geography This is chapter 7 of your book agriculture and this is part 4 In this part inshallah we'll be reading and explaining the rest of the chapter and at the end we'll be doing the book exercises inshallah I am Neelofar Raza But till now we have discussed about the agriculture, the introduction of agriculture, then the kinds of agriculture that are being practiced in Pakistan, the crops of Pakistan, and then the irrigation system that is used in Pakistan. We have studied all of them. We have also discussed the disadvantages of irrigation system, and now we are going to discuss the problems of the agriculture sector. This is page 91 of your page of your book sorry and the problems of agriculture sector in Pakistan although agriculture is very important for our economy but comparing with other countries it is very backward and has many problems although means agarche although agriculture is the backbone of our economy of Pakistan but when we compare our agriculture system with the rest of the world we are far backward than the other countries now it is very backward means pasmanda and has many problems now in the coming part of the chapter inshallah we'll be discussing the various problems that are being faced in the Pakistan's agriculture sector and why are we backward we'll be discussing the reasons for being backward now I want you, all of you to turn out to page number 92 now the first point the first reason for being backward is the main reason of the backwardness of agriculture in Pakistan is the lack of agricultural education and poverty backwardness means kehte hain pasmandagi ko lack kehte hain kami ko agriculture education zarai taleem पॉवर्टी गुरबत जो सबसे बड़ा रीज़न है जो सबसे बड़ा मसला है दैट इज़ द बैकवर्डनेस ऑफ एग्रीकल्चर सेक्टर वो क्या है कि वी लैक हम में कमी है एग्रीकल्चर एजुकेशन की ज़रई तालीम की कि जिस तरह से आप द रेस्ट ऑफ द फील्ड्स हैव स्पेसिफाइड फील्ड्स कि उसमें अगर कोई मेडिसिन पढ़ता है कोई इंजीनियरिंग पढ़ता है तो उसमें उनको स्पेशलाइज्ड फील्ड्स होते हैं इसी तरह से एग्रीकल्चर जो है दैट इज़ ऑल्सो स्पेशलाइज्ड फील्ड इन दैट वी स्टडी अबाउट द सॉइल क्वालिटी अबाउट द काइंड्स ऑफ सॉइल कौन सी सॉइल जो है वो किस क्रॉप के लिए अच्छी है किस सॉइल पे किस सीजन में किस टाइम पे कौन सी क्रॉप ग्रो करनी चाहिए दिस सारे की सारी इंफॉर्मेशन जो होती है स्टूडेंट्स को उस बारे में दी जाती है प्लस उसमें वो एक्सपेरिमेंटेशंस करते हैं उनके पास लेबॉरेटरीज होती हैं उनके पास फील्ड्स होते हैं थोड़ा एरिया उन्होंने लेके उसको एक्सपेरिमेंट्स के तौर पे वहाँ पे डिफरेंट क्रॉप्स की डिफरेंट काइंड्स उगाते हैं और वो उसमें फाइंड आउट करते हैं कि कौन सा क्रॉप जो है वो किस सॉइल के लिए किस इलाके के लिए किस टाइम ऑफ द ईयर जो होता है वो अच्छा होता है ठीक है दूसरी बात ये कि द पीपल ऑफ पाकिस्तान द फार्मर्स ऑफ पाकिस्तान दे आर पुअर ठीक है जब वो पुअर होंगे वो अपने बच्चों को ज़रिए तालीम नहीं दिलवा सकेंगे वो अच्छी मशीनरी नहीं इस्तेमाल कर सकेंगे वो अच्छी खाद नहीं इस्तेमाल कर सकेंगे वो गुड क्वालिटी सीड्स नहीं इस्तेमाल कर सकेंगे फार्मर्स आर अनअवेयर ला इल्म अनअवेयर मीन्स दे डू नॉट नो ऑफ द मॉडर्न साइंटिफिक एग्रीकल्चर मैथड्स वही बाबा आदम के ज़माने की मैथड्स वो इस्तेमाल कर रहे हैं वही हल चलाना वही ज़्यादा से ज़्यादा क्या होता है कि वो ट्रैक्टर इस्तेमाल कर लेते हैं फॉर प्लोइंग देयर फील्ड ठीक है they are using old and crude methods of agriculture old means purane crude means kham ya riwayati methods of agriculture ke tareeke ziraat ke tareeke theek hai they do not use the chemical fertilizers in proper time and in suitable quantity ab ek meri baat aap sune ke and understand it कि क्या है कि वेन एवर यू यूज कोई भी किस्म का केमिकल आप इस्तेमाल करते हैं किसी भी मकसद के लिए उससे आप फ़ायदा इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसको आपने बेस्ट टाइम पे और बेस्ट क्वांटिटी में आपने इस्तेमाल करना होता है क्वांटिटी कम होगी या क्वांटिटी ज़्यादा होगी उस स्टैंडर्ड क्वांटिटी से जो कि रिक्वायर्ड होती है तो आपकी जो फसल होगी वो कभी भी अच्छी नहीं होगी ठीक है इन सूटेबल क्वांटिटी कहते हैं मकदार को सूटेबल कहते हैं मुनासिब को एंड डू नॉट क्योर क्रॉप्स डिजीज़ क्रॉप्स डिजीज़ का मतलब होता है फसलों की बीमारियाँ ठीक है और क्योर मीन्स इलाज या ट्रीटमेंट वो अपने
जो फसलें हैं अगर उनको कोई बीमारी लग जाती है तो वो उसका प्रॉपर टाइम पे प्रॉपर इलाज कर ही नहीं सकते हैं, ठीक है। देन ड्यू टू पॉवर्टी दे कैन नॉट बाय मॉडर्न मशीनरी एग्रीकल्चरल इक्विपमेंट्स बेटर सीड्स सूटेबल फर्टिलाइजर्स इंसेक्टिसाइड्स एंड पेस्टिसाइड्स दे कैन नॉट इंस्टॉल ट्यूब वेल्स एंड कैन नॉट अफोर्ड द एक्सपेंसेस ऑफ ट्रांसपोर्टिंग देयर प्रोडक्ट टू सूटेबल मार्केट। अच्छा, नाउ फर्स्ट राइट डाउन द मीनिंग्स। एग्रीकल्चरल इक्विपमेंट्स का मतलब होता है ज़रिया आलात, बेटर सीड्स का होता है बेहतर बीज, सूटेबल फर्टिलाइजर मुनासिब खाद, इंसेक्टिसाइड्स एंड पेस्टिसाइड्स कहते हैं कीड़े मार अदवियात को, दे कैन नॉट इंस्टॉल, इंस्टॉल कहते हैं लगाना, ट्यूबवेल्स एंड कैन नॉट अफोर्ड एक्सपेंसेस कहते हैं अखराजात को ऑफ ट्रांसपोर्टिंग ले जाना देयर प्रोडक्ट्स अपनी मसनूआत को टू सूटेबल मार्केट मुनासिब मार्केट्स में। अब क्या है कि यहाँ पे हमने पहले भी डिस्कस किया कि जो पॉवर्टी है दैट इज़ द मेन रीज़न कि वो हमारी जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वो बैकवर्ड है। हमारा किसान मालदार होगा तो क्या होगा कि जो आपके क्रॉप्स की प्रोडक्शन है वो बहुत अच्छी हो सकती है, क्योंकि हमारा जो किसान है वो गरीब है, उसकी वजह से वो क्या कहते हैं कि दे कैन नॉट बाय मॉडर्न मशीनरी, जो मॉडर्न मशीनरी है जदीद मशीनरी होती है वो उसको अफोर्ड नहीं कर सकते लेना। एग्रीकल्चरल इक्विपमेंट्स ज़रई आलात, बेटर सीड्स बेहतर बीज, सूटेबल फर्टिलाइजर्स मुनासिब खाद, इंसेक्टिसाइड्स एंड पेस्टिसाइड्स कीड़े मार अदवियात, अब जब वो ये सब चीज़ें अफोर्ड नहीं कर सकता तो डेफिनेटली क्रॉप की जो पैदावार है वो अफेक्ट होगी। दे कैन नॉट इंस्टॉल, वो अपने खेतों पे ट्यूबवेल्स नहीं लगा सकते हैं और जितना भी पानी अवेलेबल होता है उनको उसी से गुजारा करना होता है। एक और फैक्टर जो है, चाहे उनकी जो फसल है वो जितनी भी अच्छी हो लेकिन गुर्बत की वजह से वो उसको ट्रांसपोर्ट नहीं कर पाते हैं टू सूटेबल मार्केट्स, ऐसी मार्केट्स में कि वो सर्च करें अच्छी से अच्छी मार्केट कि वो वहाँ जाएं और उनको अपनी फसल की अच्छी कीमत मिले। तो क्या करते हैं मोस्टली, अब जिस तरह से आप अगर फलों के बागात होते हैं उनकी अगर आप एग्ज़ाम्पल लें तो क्या होता है कि जो फार्मर्स होते हैं वो अफोर्ड कर सकते हैं तो वो ले जाके उनको करेटों में बंद करके, कार्टन्स में बंद करके या शॉपर्स में बंद करके दे ट्रांसपोर्टेड टू सूटेबल मार्केट जहाँ पे उनको के अच्छी कीमत मिलती है। लेकिन जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं वो क्या करते हैं, वो उधर बाग में ही उसका वहाँ पर लोग आते हैं और उनसे वो उधर ही ख़रीद लेते हैं और वो कम दामों उनके बिकते हैं और उनको उसकी इतनी अच्छी कीमत नहीं मिलती है, ठीक है। नाउ द थर्ड पॉइंट इज़ ड्यू टू लॉ ऑफ इनहेरिटेंस एग्रीकल्चरल लैंड इज़ डिवाइडेड इनटू स्मॉल पीसेस फ्रॉम वन जनरेशन टू अनदर इन विच द यूज़ ऑफ मॉडर्न मशीनरी इवन प्लोइंग इज़ नॉट पॉसिबल, एज अ रिजल्ट देयर इज़ डिक्रीज इन ओवरऑल प्रोडक्शन ऑफ कंट्री ऑफ आर कंट्री। लॉ कहते हैं कानून, इनहेरिटेंस कहते हैं विरासत को। सो कानून विरासत जो है वो एक और बहुत बड़ा प्रॉब्लम है इस चीज़ का कि लोगों के पास जितनी जायदाद होती है तो वो नस्ल दर नस्ल उनकी औलाद में विरासत होती है, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल मेरे जो ग्रैंडफादर थे उनकी जो ज़मीन थी वो मेरे फादर में, मेरी चचाओं में और मेरी फुपियों में अगर तकसीम होती है तो आगे से उनकी जो औलादें आती हैं तो उनमें उनकी वो होते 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 वो एक छोटे छोटे पीसेस बन जाते हैं जिसमें कि मॉडर्न मशीनरी का इस्तेमाल मुमकिन ही नहीं होता, ठीक है। इवन दे कैन नॉट यूज़ ट्रैक्टर्स टू प्लो द फील्ड्स प्रॉपरली, ठीक है। एज़ अ रिजल्ट देयर इज़ अ डिक्रीज इन ओवरऑल प्रोडक्शन ऑफ आर कंट्री। डिक्रीज कहते हैं कमी को, प्रोडक्शन कहते हैं पैदावार को। अब जब वो मॉडर्न मशीनरी उस छोटे इलाके पे, छोटी ज़मीन के टुकड़े पे नहीं इस्तेमाल कर सकते तो क्या होता है कि जो हमारी यील्ड पर जो प्रोडक्शन है वो कम हो जाती है। ओके, नाउ द पॉइंट नंबर फोर, some of the landlords are owner of thousands of acres of land which can, they cannot look after properly. They employ farmers who don't work with responsibility, therefore sufficient production is not received from the land. Landlords kehte hain jagirdar ko, owners kehte hain malik ko, responsibility kehte hain zimmedari ko, sufficient means wafer enough, production kehte hain paidawar ko. Okay, now another problem of the agriculture sector is that some of the people they are owning thousands of acres of land. एक बहुत बड़ी जागीर होती है उनकी जिस जो कि उनसे संभाला नहीं जाता, वो they cannot look after properly. तो वो क्या करते हैं, वो हायर कर लेते हैं किसानों को, ठीक है। अब क्या होता है कि दो तरीक़ों के उसमें होते हैं, या तो ये है कि वो जिसे हम कहते हैं ना कि वो उनके लिए काम करते हैं और जब वो फसल पक के तैयार हो के आ जाती है तो वो उसको आधा आधा कर लेते हैं, आधा जो है वो 50% जो होता है वो ओनर ले लेता है, 50% जो होता है वो फार्मर होता है। दी अदर मेथड इज़ दैट जिस तरह से एज वी रेंट हाउसेज और इफ़ वी एज वी रेंट बिल्डिंग्स,
The same is here in the land that they pay the owners annually. ठीक है, सालाना उनको इजारेदारी के उसमें होता है कि वो इजारा उनको देते हैं, और क्या होता है कि वो उसको इस्तेमाल अपने लिए वो उस पर काम करते हैं, अपने लिए फसलें उगाते हैं और उससे फ़ायदा उठाते हैं. जो इजारेदारी वाला सिस्टम है उसमें तो द फार्मर ही वर्क्स होल हार्टेडली एंड ही वर्क्स लाइक वेरी वेरी हार्ड फॉर द प्रोडक्शन, क्योंकि वो सारे का सारा फ़ायदा उनका होता है. लेकिन जहाँ पे कि वो ओनर्स के लिए ग्रो करते हैं तो उसमें कि दे डू नॉट वर्क दैट विद दैट इंथूजियाज्म एंड दैट इंटरेस्ट. इन रिटर्न क्या होता है कि द यील्ड पर क्रॉप जो होता है, प्रोडक्शन जो होती है, दैट इज़ डिक्रीज्ड. नेक्स्ट पॉइंट इज़ 1/3 ऑफ कल्टिवेबल लैंड इन पाकिस्तान इज रेन फेड विच रिमेन्स डिप्राइव्ड ऑफ प्रोडक्शन बिकॉज वाटर इज़ नॉट अवेलेबल ऑन टाइम एंड अकॉर्डिंग टू द नीड्स ऑफ द क्रॉप्स. द सिक्स्थ प्रॉब्लम इज़ दैट कल्टिवेबल मीन्स काबिल काश्त, रेन फेड मीन्स जिसकी बारिश की वजह जो कि इरीगेशन उनकी होती है सिर्फ और सिर्फ बारिशों के पानी से. Deprived means महरूम रहना. Now 1/3 of the cultivable land in Pakistan that is dependent on rain for the water that is required by the crops. If the rain is sufficient, the crop yields, the production is increased. But if the rain is low, then what happens? That sufficient water is not available for the crop on time and according to the needs of the crop, or as a result kya hota hai ki the production becomes low. Irrigation sources are decreasing. Irrigation kehte hain aap paashi ko. Resources means wasail, decreasing means kam hona. Day by day jo hota hai wo jitne hamare water sources hain they are on a decrease. Jo ya barishein jo hoti hain, the rainfall is getting low day by day. The water is evaporating, the temperature, the climatic condition, the atmosphere, the climate, that is getting hotter and hotter day by day, due to which the water is from the water sources is evaporating and they are in decreasing. The next point is the problem of water logging and salinity is becoming alarming for agriculture. The next point is water logging, same or thor, is becoming alarming, khatarnak hoti ja rahi hai. सेम और थोर की जो बीमारी है वो एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो रही है. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड इट इन द प्रीवियस पेजेस. ड्यू नेक्स्ट पॉइंट इज़ ड्यू टू फ्लड्स इन रेनी सीजन्स द स्टैंडिंग क्रॉप्स आर कम्प्लीटली डिस्ट्रॉयड. वी डू नॉट हैव सफिशेंट स्पेस टू स्टोर द रेन वाटर इफ़ द रेन्स आर ग्रेटर इन द रेनी सीजन. सो वॉट हैपन्स दैट इट ऑल फ्लोज टूवर्ड्स द क्रॉप एंड स्टैंडिंग क्रॉप्स आर डिस्ट्रॉयड. जितनी भी फार्मर्स की एफर्ट्स होती हैं, जितनी भी उनकी इन्वेस्टमेंट्स होती हैं, वो सारी की सारी जो होती है वो ख़त्म हो जाती है, वो तबाह हो जाती है, वो वेस्ट हो जाती है. नेक्स्ट इज़ ड्यू टू पॉइंट 10 इज़ जियोलॉजिकल एंड एटमोसफियरिक क्लाइमेटोलॉजिकली हैज़र्ड्स ऑल्सो अफेक्ट द एग्रीकल्चर प्रोडक्शन. जोग्राफिकल कहते हैं जोग्राफियाई, एटमोसफियरिक कहते हैं माहौलियाती. हैज़र्ड्स मीन्स ख़तरे, अफेक्ट असरानंदाज होना फॉर एग्रीकल्चर पर. फॉर एग्ज़ाम्पल आपको अगर खुदा न ख्वास्ता बारिशें बहुत ज़्यादा होती हैं या नहीं होती हैं, या खुदा न ख्वास्ता कहीं पे जलजले आ जाते हैं, या कोई और इस तरह का कोई डिस्ट्रक्टिव उसका नेचुरल डिस्ट्रक्शन हो जाती है, तो वो जो होता है वो एक और अलार्मिंग सिचुएशन होती है जो कि हमारी क्रॉप्स प्रोडक्शन को अफेक्ट करती है, या जो हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर है वो उससे अफेक्ट होता है. नाउ दिस इज़ पेज नंबर 93 ऑफ योर बुक इन विच वील बी एक्सप्लेनिंग द डिफरेंट टर्मिनोलॉजीज दैट हैव बीन यूज्ड इन द चैप्टर दैट वी हैव कवर्ड. एग्रीकल्चर में आपका भी फार्मिंग इज इंक्लूडेड, एनिमल कीपिंग, पोल्ट्री कीपिंग, फिशिंग, फॉरेस्ट्री एक्सेट्रा आर एग्रीकल्चर, कॉल्ड एग्रीकल्चर. ठीक है, देन पास्चर या मेडो कहते हैं वास्ट एंड ओपन ग्राउंड ऑफ ग्रासेस, ग्रेजिंग ग्राउंड्स वे एनिमल्स ग्रेज, जहाँ पे जो एनिमल्स जो होते हैं वो चराए जाते हैं उनको कहते हैं पास्चर या मेडो. फर्टाइल लैंड कहते हैं जरखेज ज़मीन को. एंड इन इंग्लिश द लैंड हैविंग ऑल मिनरल्स कंटेंट्स रिक्वायर्ड फॉर द ग्रोथ ऑफ प्लांट्स और क्रॉप्स इज़ कॉल्ड फर्टाइल लैंड. देन प्लांटेशन इज प्लांटिंग ऑफ ट्रीज और प्लांट्स इज कॉल्ड प्लांटेशन. ग्रेन इज फूड ग्रेन. कैश क्रॉप्स दोज क्रॉप्स विच आर सोल्ड एंड कैश इज रिसीव, दैट इज कॉल्ड कैश क्रॉप्स. नाउ वी विल बी मूविंग टूवर्ड्स द एक्सरसाइज
So I want all of you to take out your notes. And now, while doing your written work, you will be mentioning the chapter number, then you will be writing the chapter name, then the contents list that will be going for 5 words meanings, 4 fill in the blanks, 4 true false or tick cross, and 4 long questions, 6 long questions in this chapter we have. Okay. On the next page, then you'll be turning on to next page after writing the table of content, chapter number 2, and mid of the page you'll be writing the chapter name, agriculture. On the right side you'll be mentioning the date, in the mid you'll be writing classwork or homework, and on the left side of the page you'll be writing serial number. Now first of all, we'll be going for the words meanings that are written here. Leave it as it is, no need of writing it in your neat copies. So irrigation means apashi, plow means halchalana, ripens means pakna, reservoirs means haws, barren means banjar. Reservoirs zakhair ko bhi kehte hain, theek hai. Now isko hum agar aise keh likh lein, zakhair, theek. Then you'll be going on to the fill in the blanks. So in fill in the blank number 1, you can also call them multiple choice questions. So number 1 is fill in the blank with suitable words. Human life depends on agriculture, fishing, or medical science or industry. Of course it depends on agriculture. Now contrary to intense agriculture, dash agriculture is done on large scale, commercial, plantation farming, extensive or subsistence. By mistake it has been written plantation here, it is extensive agriculture. Okay, so correct it. Then the edible grains, dash is the second largest crop, maize, rice, gram or wheat. So rice is the second largest crop. Number 4, Pakistan's most important edible food is dash. वीट, राइस, ग्राम और मेज, सबसे ज़्यादा कौन से जो इस्तेमाल की जाती है फसल, फूड सॉरी, दैट इज़ वीट. ठीक है, ओके. देन द नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 3, इज टिक मार्क द करेक्ट एंड क्रॉस द इनकरेक्ट सेंटेंसेस. मिक्स फार्मिंग इज़ एन ओल्ड मेथड ऑफ एग्रीकल्चर, दिस इज़ फॉल्स. इंटेंसिव एग्रीकल्चर इज़ प्रैक्टिस इन डेवलपिंग कंट्रीज, दिस इज़ ट्रू. द प्लेन्स ऑफ USA आर फेमस फॉर एक्सटेंसिव एग्रीकल्चर, दिस इज़ फॉल्स. Rubber is cultivated in Malaysia, this is true. ठीक है, now the next question that is given in your book, that is written at the end of your notes of this chapter. ठीक है, okay. Then we have these long questions in your notes. Write a detailed note on the following. Explain the role of agriculture in economy of a country. So role of agriculture in the economy of a country, these are the 5 points that you'll be learning. ठीक है, देन इज क्वेश्चन नंबर 2, व्हाट आर द इम्पॉर्टेंट क्रॉप्स ऑफ पाकिस्तान एंड इन विच एरियाज दे आर कल्टिवेटेड. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वील बी मैंशनिंग द इम्पॉर्टेंट क्रॉप्स ऑफ पाकिस्तान. इन पाकिस्तान 2 टाइप्स ऑफ क्रॉप्स आर ग्रोन, सीरियल और एडिबल क्रॉप्स, कैश क्रॉप्स. सीरियल क्रॉप्स में वीट है, शुगर केन है, मेज है. ओके, देन ऑन द नेक्स्ट पेज वी हैव ग्राम, देन मिलेट, देन वी हैव कैश क्रॉप्स, इसमें फर्स्ट कॉटन, देन टोबेको एंड देन द oil seeds. The next question is highlight the irrigation system of Pakistan. Irrigation system of Pakistan, then we have mentioned all these system, the canals, karis, tube wells, wells in Persian wheel and reservoirs and small dams. Okay, then the detail of all these irrigation system are given, canals, karis, tube wells, wells in Persian wheel and reservoirs. Then we have this question, describe the problems caused by irrigation system of Pakistan. So there are 3 main problems that are caused by the irrigation system of Pakistan. Then the question is, what are the important what are the problems of Pakistan's agriculture sector is facing. Then we have a list of 12 problems that we are facing in the agriculture system of Pakistan. Now this here, it is, this is question number 6, while in books this is question number 4, I guess, that differentiate between the following, intensive and extensive agriculture.
देन दिस इज़ कंपेयर एंड कंट्रास्ट की फॉर्म में ये आपका क्वेश्चन अटेम्प्ट हुआ हुआ है. डियर स्टूडेंट्स, दिस वॉज द एंड ऑफ द चैप्टर. आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस चैप्टर एंड यू हैव लर्नड अबाउट द एग्रीकल्चर सेक्टर ऑफ पाकिस्तान. स्टे होम, स्टे सेफ. थैंक यू.